Vas deferens and fallopian tube. Very good, Rashi. Very good, Arpit. Vas deferens. No, Nate. Ovary is a part of female reproductive system. Next question. Yes, Taru. Taru. Yes, ma'am. कुछ बोलना है आपने? No, ma'am. वो गलती से हो गया था. So, this is कर लेते हैं बाप आ गया तुझे. The anther contains sepals, ovules, carpels, and pollen grains. Yes, pollen grains. Now, this is the question. I had shown the answer. Planaria के जैसे दूध planaria में कौन सा process होता है? The simple animals such as planaria can be cut into another number of pieces and each pieces go into complex organism. What is this process known as? That is the regeneration. Kala Azar, disease known as Kala Azar, Leishmania. Which production process takes place in the nucleus of a cell leads to variation in offspring during reproduction? DNA copying hota hai. Jasmine, which type of layering is done in jasmine? Okay, Rashi. Which type of layering is done in jasmine? That is air layering. Next question. Where does fertilization takes place in human females? Bataiye. Human females mein fertilization kahan hota hai? Ovaries ka kaam hota hai egg release karna. Very good, Khushi. You are correct. But the spelling is wrong. Yes. Again, the spelling is wrong, but you are correct. The correct answer is fallopian tube या oviduct. अब इधर से start होता है आपका 2 marks question. Today we have to complete 2 marks question, 3 marks question. ठीक है? So yes, Khushi. Start reading this question, 2 marks question. जिसको जहां डाउट होगा वो पूछ सकता है. अदरवाइज वी विल बी इन अ हरी टू कंप्लीट दिस 2 marks क्वेश्चन. यस खुशी. यस मैम. डिफाइन रिप्रोडक्शन. व्हाई इज इट इम्पोर्टेंट? आंसर. इट इज द प्रोसेस ऑफ विच ऑर्गेनिजम्स आर एबल टू प्रोड्यूस न्यू ऑर्गेनिजम्स ऑफ देयर ओन काइंड. It is important to maintain community of life. Callus. Second, what is callus? Answer. In artificial vegetative propagation, an isolated plant part called explants is cultured in glass containers under aseptic conditions with proper nutrition medium. The explants were developed into an undifferentiated mass of cell called callus. Third, what happens if the mature ovum is not fertilized in a female? Name the process. Answer. If mature egg is not fertilized, it gets released into fallopian tubes. This process is known as menstruation. Pushy. Yes, ma'am. बेटा आप जहां भी बैठे हो आप डोर बंद कर लो क्योंकि शोर बहुत ज्यादा हो रहा है. Yes, ma'am. And Rashi, PDF मैंने पहले भी बताया है आपको PDF नहीं मिलेगा. आपको या तो क्लास अटेंड करनी है या रिकॉर्डेड वीडियो देखना है. PDF यू विल नॉट गेट. सो प्लीज अटेंड द क्लास रेगुलरली. फोर्थ, give 2 examples each of IUCD and STD. Answer. IUCD, copper T loops. STD, Syphilis gonorrhea. Fifth, what do you understand by self-pollination and cross-pollination? Give example of each. Answer. Self-pollination. It is the transfer of pollen grains from an anther to the stigma of the same plant. If it is in the same flower, it is called orthogamy. And if it is between flowers of the same plant, then it is called genotinogamy. Genotinogamy.
जिटिनोकैमी, क्रॉस पॉलिनेशन, इट इज द ट्रांसफर ऑफ पॉलन ग्रेन फ्रॉम एंथर टू द स्टिग्मा ऑफ डिफरेंट प्लांट्स ऑफ द सेम स्पीसीज. सिक्स्थ, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन बाइनरी फिजन एंड मल्टीपल फिजन. आंसर, बाइनरी फिजन, इट इज अ टाइप ऑफ असेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन विच वन पेरेंट ऑर्गेनिज्म डिवाइड्स इंटू टू न्यू ऑर्गेनिजम्स, फॉर एग्जाम्पल अमीबा. मल्टीपल फिजन, इट इज अ टाइप ऑफ असेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन विच वन पेरेंट ऑर्गेनिज्म डिवाइड इंटू मैनी न्यू ऑर्गेनिज्म, फॉर एग्जाम्पल प्लास्मोडियम. सेवेंथ, वॉट आर द बेसिक फीचर्स ऑफ असेक्सुअल रिप्रोडक्शन. Answer, basic features for asexual reproduction are, first, only one organism is involved. Second, cell divisions are either amitotic or mitotic. Third, new organisms are genetically identical to parents. Fourth, formation of gametes and their fertilization does not occur. 8. What is the clone? Why do offspring formed by asexual reproduction exhibit a remarkable similarity? Answer, cells derived from a common ancestor are known as clone. Offspring obtained from asexual reproduction has only one parent. There is no change of variation in their chromosomes. Hence, they are exactly similar with the parents. Ninth, list two important functions of gonads. Gonads. And, wait, Kushi. Ab yahan par question hai ki list two main functions of gonads. Gonads are the combined name for female and male reproductive organs. गोनाड्स हम ओवरी और टेस्टिस को बोलते हैं, मंथली बात करते हैं, तो दैट विल कॉल्ड एज गोनाड्स. तो अब जब हम यहाँ फंक्शन लिखेंगे तो हमें दोनों का फंक्शन मिला के लिखना है, फिर वो या तो मेल का होगा या फीमेल का होगा. तो फंक्शंस आपको गोनाड्स का पूछना है, तो इट प्रोड्यूसेस गैमेट्स इन मेल्स एंड फीमेल्स, इट प्रोड्यूसेस सेक्स हॉर्मोन्स. सो गोनाड्स मीन्स दैट इज द मेल एंड फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम. Yes, next question. What is the function of Cooper's gland and prostate gland? Cooper's gland, it secretes a white, viscous and alkaline secretion which acts as a lubricant. Prostate gland, the secretion of this gland keeps the sperm active and mobile. 11th, Cooper's gland lubrication ka help karta hai. और प्रोस्टेट ग्लैंड के अंदर स्पर्म एक्टिवेट करते हैं, स्पर्म घूम सकते हैं. हाँ. 11th, लिस्ट वेरियस रिप्रोडक्टिव पार्ट ऑफ फ्लावर. रिप्रोडक्टिव ऑर्गन ऑफ फ्लावर्स आर एंड्रोसियम, मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट, इट हैज टू पार्ट्स, फिलामेंट एंड एंथर. एंथर हैज फोर पोलन स्केल्स विच कंटेन पोलन ग्रेन्स. Pollen grains produce two male gametes. B. Gynoecium, female reproductive part. It has three parts, ovary, style, and stigma. Now the next question is internal and external fertilization. Aapko question puchega, what is the difference between oviparous and viviparous? So oviparous and viviparous, these are the two examples, oviparous and viviparous. This is the internal fertilization, this is the external fertilization. Ha, padho. Male gametes are discharged inside the body of female.
फ्यूजन ऑफ गैमेट्स ऑकर इनसाइड द बॉडी ऑफ फीमेल पेरेंट. फॉर एग्जाम्पल इंसेक्ट्स, रेप्टाइल्स, बर्ड्स एंड ह्यूमन बींग्स. एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन, बोथ मेल एंड फीमेल गैमेट्स आर डिस्चार्ज आउटसाइड द बॉडी आउटसाइड द बॉडी ऑफ फीमेल पेरेंट्स. फॉर एग्जाम्पल फिशेस एंड एम्फीबियंस. आपने देखा होगा जितने भी रेप्टाइल्स होते हैं, इवन हम भी जो है, हम लोग का इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है. मम्मी 9 महीने हमारे को अपने पेट में रखती है, फिर हमें डिलीवर करती है. एंड एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन बेसिकली एम्फीबियंस में होते हैं, जो कि एग को रिलीज कर देते हैं बाहर, और बाहरी बच्चे होते हैं. आप स्नेक को देख लो, आप टर्टल को देख लो, आप फिशेस को देख लो, क्रोकोडाइल को देख लो, ये सारा एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होता है. नाउ द नेम द टाइप्स ऑफ रिप्रोडक्शन इन्वॉल्व इन द फॉलोइंग. बताइए ये आंसर. A slice of bread has greenish yellow patches. Which type of reproduction? Bread में क्या होता है? It means you have to. It is a asexual reproduction. But what are the different criteria of asexual reproduction? आपने क्या क्या पढ़ा था उसमें? Fragmentation, spore, regeneration. ऐसे करके उसके दो तीन types और पढ़े थे. उनमें से ये कौन सा reproduction है वो आपको बताना है. Okay, very good Rashi. This is spore formation. And the second is potato in the storeroom starts sprouting. Potato जब आप रखते हैं घर पे, मम्मी लाके रखती है तो उसके उसके ऊपर से white white थोड़ा थोड़ा छोटा छोटा कुछ कुछ निकलता है जब जब potato ज्यादा निकल ज्यादा हो जाता है. And that is vegetative propagation. Yes, good Khushi. Not budding. Give two reasons for the appearance of variation among the offspring formed by the asexual reproduction. Sorry, sexual reproduction. Yes, Khushi. An offspring produced by sexual reproduction has variation because it involves two parents. So the offspring has some characteristics of male and some of female. Copying of DNA is not exactly same as parent. 15th. The name the organisms causes syphilis. Syphilis mentioned two symptoms. Syphilis is caused by bacteria. Symptoms are causes sore and lesions of in the genital tract. Burning sensation of at urination. How does human fetus derive nutrition? A special disc-like structure is formed between the embryo and the ureter's wall called placenta. It is a connection between the mother and the fetus. The disc remains embedded. Khushi. Rashi is asking question number 15. Syphilis is a डिजीज कॉज्ड बाय बैक्टीरिया, जैसे कि HIV वगैरह होता है. ठीक है, तो उसके आपको दो सिम्टम्स बताने हैं. तो causes sores and lesions in the genital tract. इसमें जो फीमेल हो या मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम हो, ये किसी को भी बीमारी हो सकती है मेल फीमेल में, तो उनके उधर जेनाइटल एरिया में छाले पड़ जाते हैं और छोटे छोटे दाने हो जाते हैं. दैट इज द मेन फर्स्ट पॉइंट. And burning sensation. जब urine pass on होता है तो बहुत जलन होती है और urine का color भी change हो जाता है. तो ये पूरा tract खराब कर देता है. Bacteria जो present होता है syphilis में, ये उसके symptoms है. Okay. Next. Yes, Khushi. So I am reading this question. Wait, Khushi. कि ये जो question है, इसमें ये पूछ रहा है कि human fetus को कैसे छोटे बच्चे को खाना मिलता है. So as we read that there is a connection between mother and the embryo with the placenta. Placenta से दोनों का connection जुड़ा होता है. तो जो mother होती है वो जो भी खाती है उसका digested food उसके बच्चे को पहुंचता है, और जो undigested food, carbon dioxide जो बच्चा बाहर निकालता है, वो सारा कुछ उसी placental connection से निकलता है. अब
that this placental connection is having the disc remain embedded in the uterine wall. ये पूरे एक disc like structure होता है क्योंकि ये के साथ बच्चे का जुड़ा होना रहता है. तो इसमें छोटे छोटे जैसे हम लोगों ने इंटेस्टाइन में विलाई पढ़े थे ना, इसमें भी छोटे छोटे विलाई होते हैं जो कि बिल्कुल बच्चे के साथ कनेक्टेड होते हैं. तो माँ को जो भी ब्लड पहुंचता है वो इनडायरेक्टली बच्चे को भी ऑक्सीजनेटेड ब्लड मिलता है और जो भी वेस्ट प्रोडक्ट फेंकता है वो सारा कुछ इसी से बाहर निकलता है. तो ये हो गया कनेक्शन बिटवीन ह्यूमन फीटस एंड एम्ब्रियो. अब नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाई आर द टेस्टिस एंड ओवरीज आर द कंसीडर्ड एज द प्राइमरी सेक्स ऑर्गन्स. क्योंकि ये दोनों सबसे पहले तो हार्मोन रिलीज करते हैं, टेस्टिस निकालता है टेस्टोस्टेरोन एंड ओवरीज निकालते हैं प्रोगेस्टेरोन. तो ये चीज आपको याद रखना कि सेक्स रिलीजिंग हार्मोन्स करते हैं जिसकी वजह से इन्हें प्राइमरी सेक्स बोला जाता है. नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन फिजन एंड बडिंग. ये क्वेश्चन तुमको पता है, मैं सिर्फ तुमको दिखा रही हूँ, तुम देख लो. You know the answer, how to write it. Next question, mention the function of testis in human. Testis ka function likhna hai, to release hormone. Main very good. Okay, Arpit, Arpit want to read this answer. Yeah. First, फिर आवाज होगा तुम उधर जाके बैठो. वेट, अर्पित वांट टू रीड फर्स्ट, ही विल रीड देन तरुण, योर चांस. आ नहीं रहा वॉल्यूम वाला. यस अर्पित. Testes produce male gametes. Second, testes secrete hormone, testosterone, sex hormone, production of sperm. And also maintain structure and function of secondary sex character like facial, axial, and pubic hair, voice, mouth gait, etc. छोड़ दो अर्पित, ठीक है. ओके, यस तरुण. तरुण, यस मैम. मेंशन द फंक्शन ऑफ टेस्टिस इन ह्यूमन. फंक्शन ऑफ टेस्टिस ए Spermatogenesis, testes produce male gamete from testes. Taru. Yes, ma'am. Okay, now read. Secretion of hormones, testes secrete hormones, testosterone, the male. Sex hormone which helps in regulation of spermatogenesis and also maintain the secreted and functions of secondary sex characters like facial and pubic hair. Huh? Voice, mustache. Voice, mustache, etc. Now don't read this question. Beta, don't read this question. How, why does menstruation occur? You know the answer. Ki kyun hota hai menstruation? Okay. Taru, beta, I am reading.
व्हाई डस मेंस्ट्रुएशन अकर, तो ये हमको पता है कि फर्टिलाइज्ड एग जो अनफर्टिलाइज्ड एग होते हैं जब वो टूट के गिरते हैं देन मेंस्ट्रुएशन स्टार्ट्स. सो बिकॉज ऑफ द इनर लाइनिंग ऑफ द यूट्रस वो पूरा टूट जाता है, ब्लड वेसल्स ब्रेकअप हो जाते हैं, देन इट कम्स आउट थ्रू वेजिना एंड इन द फॉर्म ऑफ ब्लड. तो ये आपको मैं नहीं बताऊंगी, आप इस आंसर को लिख सकते हैं. यस, नाउ मूव ऑन टू द नेक्स्ट. हाउ विल एन ऑर्गेनिज्म बी बेनिफिटेड इफ इट्स रिप्रोड्यूस थ्रू स्पोर्स. स्पोर्स के थ्रू अगर बेनिफिटेड होना है तो स्पोर्स फॉर्मेशन आपने ब्रेड में पढ़ा था फंगी का. तो स्पोर्स आर कवर्ड बाय द थिक वॉल्स, दे प्रोटेक्ट देम अंटिल दे कम इनटू कॉन्टैक्ट विद सुटेबल मॉइस्ट सरफेस एंड कैन बिगिन अ ग्रो. अगर स्पोर्स में किसी तरह का कोई मॉइस्चर नहीं आता है तो वो बकायदा पूरा अपने आप अपने हिसाब से ग्रो करना शुरू कर देगा. ठीक है, नेक्स्ट इज पॉलिनेशन एंड फर्टिलाइजेशन. ये भी मैं आपको नहीं बताऊंगी. व्हाट इज द रोल ऑफ सेमिनल वेसिकल? इट इज द मीडियम ऑफ स्पर्म एंड इट गिव्स द इट एंड इट प्रोवाइड्स न्यूट्रिशन टू द स्पर्म. चेंजेस इन प्यूबर्टी, ड्यूरिंग द प्यूबर्टी इन गर्ल्स यू नो दिस. इन वुमेन पॉपर्टी, property will it help in protecting her from sexually transmitted disease. तो हमने पढ़ा था कि property use होता है आपको सिर्फ avoid pregnancy, sexually transmitted disease के लिए property use नहीं होता है. So property is not used for the pregnancy, sexually transmitted disease. Sexual reproduction over asexual reproduction. Sexual reproduction में आपको ढेर सारे species में variation मिलते हैं, asexual reproduction में नहीं मिलता. तो ये आपका एक ही important question था कि what are the advantages of asexual reproduction over asexual reproduction. इसमें आप लिख सकते हो वेरिएशन अकर्स ड्यू टू द जेनेटिक मटेरियल ऑफ डीएनए इन सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो कि एसेक्सुअल में नहीं होता है. देन अगेन द इंपॉर्टेंट फंक्शन ऑफ द टेस्टिस स्पर्म निकालना एंड द सीक्रेशन ऑफ हॉर्मोन्स. हाउ आर द मोड्स ऑफ रिप्रोडक्शन डिफरेंट इन यूनिसेलुलर एंड मल्टी सेलुलर? ऑब्वियसली जो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है उसके अंदर ज्यादा प्रोसेसिंग वर्क नहीं होता है, सेल डिवीजन का प्रोसेस नहीं होता है. बट मल्टी सेलुलर इज अ वास्ट ऑर्गेनाइजेशन, इसमें ज्यादा लंबा प्रोसेस होता है और इसमें सेल डिवीजन भी होता है. अगेन हाउ डज द रिप्रोडक्शन हेल्प्स इन प्रोवाइडिंग स्टेबिलिटी टू पॉपुलेशन ऑफ स्पीशीज? क्योंकि रिप्रोडक्शन से आपको हर बार एक नई बॉडी मिलती है, हर बार आपको एक नया जीन मिलता है, उस नए जीन्स में नए डीएनए प्रोड्यूस होते हैं, इसलिए रिप्रोडक्शन हमारी बॉडी के लिए जरूरी है. अब क्वेश्चन आया आपके सामने, अ कपल वांट्स टू स्पेस द बर्थ ऑफ देयर सेकेंड चाइल्ड, सजेस्ट वन प्रिवेंटिव मेथड विच कुड बी ऑब्जर्व्ड. तो अब वो कपल चाहता है कि पहले बच्चे के बाद उसको दूसरे बच्चे में गैप चाहिए, तो वो बाय हस्बैंड क्या हो सकता है एंड बाय वाइफ क्या हो सकता है? तो पहले तो आया आपका यूज ऑफ कॉन्डम्स बाय द हस्बैंड. And the second option is to use oral pills or to use copper tea. Next question, a girl attains her puberty at the age of 11 years and a boy is 13 years. Still they are asked to refrain from sex. Refrain from sex का मतलब ये हुआ कि उनको ये बोला जाता है कि नहीं आप ये बातें मत सुनो, आप ऐसे यहाँ मत खड़े हो जब बड़े लोग रहे, या टीवी में कुछ इस तरह के एड्स आते हो तो आप उनको मत देखें, तो आप अवॉइड करिए, ये मतलब है. तो इसका मतलब ये है कि दे आर नॉट फिजिकली इमोशनली मैच्योर इनफ टू बी एबल टू बेयर द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द चाइल्ड. इसलिए छोटे बच्चों को इन सब चीजों से दूर रखा जाता है. और दे मे सफर फ्रॉम रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट इन्फेक्शन, वो कुछ अपनी बॉडी के साथ एक्सपेरिमेंट करते हैं टीवी देखने के बाद, जिसके बाद उनकी बॉडी में कुछ भी रिप्रोडक्टिव इन्फेक्शन हो सकता है. नेक्स्ट है, a pregnant woman visits a doctor to determine the sex of her child and the doctor refused to perform the test. Why is she being denied? Doctor ne kyun mana kar diya ki main tumhare bacche ka sex nahi check karunga ya karungi, kyunki
ये हुआ कि अगर वो बता देंगे कि बेटा है या बेटी है तो लोग, बहुत लोग ऐसे होते हैं जो बेटियों को मार देते हैं। इससे क्या होता है, चाइल्ड का सेक्स रेशियो कम हो जाता है। आप पैदा होते ही बच्चे को मार दोगे और पता चल जाए कि बेटी है और ऑलरेडी घर में दो बेटी हैं, या बहुत से लोग ऐसे होते हैं पहली उनको बेटा ही चाहिए होता है, तो इस कंडीशन में उस वुमेन की प्रॉब्लम बॉडी के साथ ये होगी, इनफर्टिलिटी बढ़ जाएगी उसकी, वो फिर बार बार बच्चे नहीं कर पाएगी और उसको कुछ रिप्रोडक्टिव डिजीज हो जाएगा, ये सारे कारण की वजह से। और तीसरा कारण ये कि वो बच्चे को मार देंगे, तो डॉक्टर ने डिनाई कर दिया कि हम नहीं चेक करेंगे कि तुम्हारे पास क्या है, बेटा है या बेटी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्लूप्रिंट ऑफ द बॉडी डिजाइन आर स्टोर्ड इन द डीएनए, व्हाई? तो जो ब्लूप्रिंट होता है, ब्लूप्रिंट मतलब एक बॉडी को डिजाइन करना है, तो हमें उसका डीएनए पूरा स्टोर करके रखना पड़ेगा कि हमें एग्जैक्ट कॉपी ऐश्वर्या राय की चाहिए। तो हमें ऐश्वर्या राय के सर के बाल से लेकर पैर के नेल्स तक हमें उसका डीएनए रखना पड़ेगा, एंड इट इज अ वास्ट प्रोजेक्ट, एंड दैट प्रोजेक्ट इज जीनोम टेस्ट प्रोजेक्ट। इस प्रोजेक्ट में करीबन लाखों करोड़ रुपए लग जाएंगे, तो हमें वो पूरा कलेक्ट करके रखना कि हमें एग्जैक्ट ऐश्वर्या राय चाहिए, तो दैट इज द प्रोसेस ऑफ ब्लूप्रिंट ऑफ द डीएनए। ठीक, प्रोटोजोअन रिप्रोड्यूस बाय बाइनरी फिजन एज वेल एज मल्टीपल फिजन, इन योर ओपिनियन विच प्रोसेस इज बेटर एंड व्हाई? सो अगेन दिस इज इजी क्वेश्चन, आप इसको खुद पढ़िएगा, आई एम शोइंग यू द आंसर। स्टॉक एंड स्कायोन मैंने बताया था आपको, आप किसी भी प्लांट को नीचे से काटेंगे दैट इज द स्कायोन, और अगर ऊपर से काटेंगे दैट इज द स्टॉक। तो क्यों किया जाता है वेजिटेटिव प्रोपोगेशन में, जब हम कल पढ़े थे आपको याद होगा, अगेन व्हाई इज इट सेड दैट सेक्सुअल रिप्रोडक्शन प्रमोट्स डाइवर्सिटी ऑफ कैरेक्टर्स इन द ऑफस्प्रिंग? क्यों जरूरी होता है डाइवर्सिटी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में? आप अपने पापा के जैसे ही क्यों नहीं पूरे दिखते हैं, आप अपनी मम्मी के जैसे ही क्यों पूरे नहीं दिखते हैं, तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि द फ्यूजन ऑफ टू गैमेट्स कमिंग फ्रॉम द टू डिफरेंट एंड सेक्सुअली डिस्टिंक्ट इंडिविजुअल। जब जो गैमेट आता है वो दो अलग अलग जगह से आता है, एक मम्मी से और एक पापा से, तो दो अलग जगह का गैमेट जब बनेगा तो आपको कुछ नेक्स्ट वेरिएशन देगा, इसलिए हमें कुछ नया मिलता है नए ऑफस्प्रिंग में। इधर आपको क्वेश्चन में बताना है कि एचआईवी एड्स जितने भी इन्फेक्शियस डिजीज हैं, इनके बैक्टीरिया का नाम बताना है आपको, तो सिफिलीज एंड गोनोरिया। तो सिफिलीज से है बैक्टीरिया का नाम ट्रिपोनेमा पैलिडम, एंड गोनोरिया इज निसेरिया गोनोरिया। नेक्स्ट, व्हाट हैपन इफ द फेलोपियन ट्यूब्स आर पार्शियली ब्लॉक्ड एंड ओव्यूलेटेड एग्स आर प्रिवेंटेड फ्रॉम रीचिंग द यूट्रस? क्या होता है, fertilization take place but the zygote may develop in the tube instead of uterus. Again DNA copy variation, 3 marks question. First question is changes occur in girls and boys, ये तुमको पता है। STD sexually transmitted disease कैसे होता है, and sexually transmitted disease and mention the ways to prevent them. So what are the ways to prevent them are this methods. First is the person should be educated, extramarital relation should be avoided, sex without proper precaution should be avoided, and high standard of moral education should be given to the people. Now here, surgical methods for the birth control of human females and males and females, आपको सिर्फ दो याद रखना है, अदर टू लीव इट, वैसेक्टोमी एंड ट्यूबेक्टोमी। वैसेक्टोमी आर द वास्ट डिफरेंस जो कि मेल्स में होता है, ट्यूबेक्टोमी इज अगेन फिलोपियन ट्यूब्स को कट करके रिमूव करना, दैट इज इन फीमेल्स। एसेंशियल रिक्वेस्ट फॉर द एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, दीज आर द पॉइंट्स। वी हैव ओनली 1 मिनट, सो आई एम जस्ट शोइंग यू द क्वेश्चन, यू रीड इट, लर्न इट। माइक्रो प्रोपोगेशन दिस एंड द इवेंट्स टेक्स प्लेस इन द ओवम, अनफर्टिलाइज्ड एग या फर्टिलाइज्ड एग,
post fertilization changes in the flower. Major factors for population explosion. इतना ज्यादा population क्यों होता है? तो better medical facilities. अगर ये 3 marks में आएगा तो आपको 3 point लिखना है. Advantages of propagation, vegetative propagation. What are the 3 method of asexual reproduction? Fission, spore formation, fragmentation. What are the changes occur in the menstrual cycle? And describe budding in yeast and fungus. So these are the 3 marks question. Yes, yes, Khushi. In science, no need to write paragraphs, only points. So good day, have a nice day. Be ready for the paper. Paper कैसे देना है मैं सब समझा चुकी हूँ 10 बजे के अंदर. उससे ज्यादा लेट नहीं होना चाहिए. Bye.